हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पूनम और पूनम्स किचन चैनल हिंदी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पूनम्स किचन में आज बन रही हैं कॉफ ड्रॉप्स। इन्हें बनाना बहुत ही इजी है और ये बहुत ही इफेक्टिव हैं। इन्हें मैंने खुद भी इस्तेमाल किया हुआ है। खांसी से और ड्राई थ्रोट से ये बहुत बढ़िया रिलीफ देती हैं। गोलियों में ना ही कोई एडेड कलर, ना कोई एडेड फ्लेवर और ना ही कोई केमिकल प्रिजर्वेटिव है। बनाने के लिए हम शुगर बेस्ड सिरप लेंगे और उसमें सारी नेचुरल चीजें डालेंगे जो कि हमारे किचन में आमतौर पर मिल जाती हैं। ये गोलियां शुगर और हनी बेस्ड हैं, तो जो लोग डायबिटिक हैं वे लोग इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। और बाकी चीजें जो मैं इसमें डालूंगी, आप देखेंगे हर चीज ही एक से बढ़कर एक है। सिर्फ हमारे गले के लिए ही नहीं बल्कि हमारी पूरी बॉडी के लिए ही। इनमें से काफी सारे इंग्रेडिएंट्स आप शायद इंडिविजुअली भी अपने घरेलू इलाजों में इस्तेमाल करते रहे होंगे आज तक, लेकिन आज हम इन सब का ही फायदा उठाने वाले हैं इन कफ ड्रॉप्स में। तो खांसी की तो आ जाएगी शामत। तो चलिए बनाते हैं होममेड कफ ड्रॉप्स। यहाँ एक बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट है अदरक। ये ऑप्शनल नहीं है, ये आपने जरूर डालनी है। लगभग 2 इंच का टुकड़ा है। इसको मैं बारीक कद्दूकस से कस लूंगी और फिर उसका जूस निकाल लूंगी। साथ में ले रही हूँ 6 लौंग, क्लोव्स, एक छोटा सा टुकड़ा मुलट्ठी का, इसको यष्टि मधु भी बोलते हैं, इंग्लिश में लिकोरिश, 1 स्टार एनिस यानी कि चक्रफूल, थोड़ी सी काली मिर्च कुटी हुई और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा सिनेमन नहीं, 1 छोटा चम्मच सिनेमन यानी कि दालचीनी पाउडर। साथ में लेंगे शहद, 1 कप चीनी और आधा कप पानी। आप चाहें तो आप इन कॉफ ड्रॉप्स में 1 बड़ा चम्मच नींबू का रस भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं आज नहीं इस्तेमाल कर रही नींबू। और इस रेसिपी में जो इंग्रेडिएंट्स सबसे जरूरी हैं वे हैं अदरक, चीनी, शहद और पानी। बाकी सारे मसालों में से अगर आपके पास कोई मसाला नहीं है घर में तो आप बेशक अवॉइड भी कर सकते हैं। ड्रॉप्स बनाने से पहले जो सरफेस पे उन्हें सेट करना है उस सरफेस को रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक फ्लैट सरफेस पे पार्चमेंट पेपर बिछा लिया है। आप पार्चमेंट पेपर लें, वैक्स पेपर, बटर पेपर या एल्यूमिनियम फॉइल पर तेल लगा लें। स्मेल वाला तेल ना लगाएं कोई, और या स्टील की प्लेट पर तेल लगा लें। और साथ में ही मैं रखूंगी एक बोल में पानी रेडी, जिसमें मैं सिरप को साथ साथ चेक करती रहूंगी। साथ में मैं ले रही हूं एक पाउडर का मिक्स। इसमें है 1 छोटा चम्मच दालचीनी पाउडर, 1 छोटा चम्मच सौंठ यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर और 2 छोटे चम्मच पाउडर्ड शुगर। अगर आपके पास दालचीनी पाउडर या फिर सौंठ नहीं है तो आप सिर्फ पाउडर्ड शुगर से भी कोटिंग कर सकते हैं। यह वाला पाउडर का मिक्स हम कोटिंग के लिए इस्तेमाल करेंगे ताकि हमारी कॉफ ड्रॉप्स आपस में चिपके नहीं। ये कॉफ ड्रॉप्स बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए यहाँ मैं एक मोटे तले का पैन गैस पर चढ़ा रही हूँ मीडियम हीट पर। इसमें मैं डालूंगी हमारा 1 कप चीनी, ग्रैन्युलेटेड शुगर, और इसमें डाल दूंगी मैं आधा कप पानी। चीनी की क्वांटिटी से आधा पानी डालना है। अभी मैं बराबर चलाते हुए चीनी को मेल्ट कर लूंगी और हीट अभी स्लो नहीं करनी है, मीडियम से मीडियम हाई पर रखें अपने पैन के साइज के हिसाब से। तो पहले इसको मेल्ट कर लेंगे। मैं इन लौंग के दानों को अच्छी तरह से कूट लूंगी। अगर आपके पास घर में लौंग का पाउडर है तो आप वह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें चाहिए होगा लगभग 1/5 टीस्पून। अगर आपके पास काली मिर्च का पाउडर नहीं है तो आप उसे भी ऐसे ही कूट सकते हैं। शुगर को भी ऐसे ही पाउडर कर सकते हैं। जो भी मसाले खुद से कूटें उन्हें अच्छी तरह से कूटिए ताकि उसमें कोई भी तिनका ना रहे, मोटा दाना ना रहे, नहीं तो वह ड्रॉप में आएगा। वह गले को सूद करने की बजाय इरिटेट ज्यादा करेगा। ये देखिए इतना पाउडर बना है हमारा 6 लौंग में से। मैंने अदरक का भी रस निकाल लिया था, लगभग 3 बड़े चम्मच अदरक का रस ले लिया है। अदरक की क्वांटिटी आप इससे भी ज्यादा डाल सकते हैं अपनी चॉइस के हिसाब से। यहाँ शुगर भी मेल्ट हो गई है। आपको अभी ये पानी बहुत क्लियर नहीं दिखाई दे रहा होगा क्योंकि मैंने ऑर्गेनिक शुगर इस्तेमाल करी है। अगर आपकी शुगर बिल्कुल व्हाइट है तो आपको इस टाइम पर पानी बिल्कुल क्लियर दिखाई देगा शुगर मेल्ट होने के बाद। अब इसमें मैं सारे इंग्रेडिएंट्स डाल दूंगी हनी को छोड़कर। तो पहले डाल दिया मैंने ये अदरक का रस, 1/5 टीस्पून काली मिर्च पाउडर। अगर आप 3 से 4 दाने काले मिर्च के कूटेंगे तो इतना पाउडर निकल आएगा। 1/6 टीस्पून हल्दी पाउडर। साथ साथ इसको चलाते भी रहना है, मिक्स करते रहेंगे इन्हें।
1/5 टीस्पून लौंग का पाउडर जो अभी बनाया मैंने, अभी कूटा है, और 1 छोटा चम्मच सिनेमन पाउडर, दालचीनी पाउडर। साथ साथ इसको मिक्स करते रहेंगे। और ये स्टार एनिस 1 पीस, स्टार एनिस यानी कि चक्र फूल। अगर आपके पास दालचीनी का पाउडर नहीं है तो आप दालचीनी का टुकड़ा भी डाल सकते हैं। दालचीनी से देखिए पाउडर से इसका कलर काफी अलग हो जाता है। अगर आप दालचीनी का पीस डालेंगे तो ऐसा कलर नहीं आएगा, वो थोड़ा सा गोल्डन कलर ही रहेगा हल्दी की वजह से। ये मुलट्ठी तो हमारी यहीं रह गई, इसको भी डाल देती हूँ पैन में। अगर आपके पास मुलट्ठी का पाउडर है, मार्केट में वह आपको यष्टि मधु के नाम से मिलेगा या लिकोरिश पाउडर के नाम से मिलेगा, तो वो है तो आप 1 बड़ा चम्मच उसका भी डाल सकते हैं। मुलट्ठी गले के लिए बहुत अच्छी होती है, कोशिश करें उसे रेसिपी में जरूर इंक्लूड करें। ये देखिए मीडियम हीट पर भी ये इतना ऊपर आने को हो रहा है सिरप, तो आपको अपने पैन के साइज के हिसाब से हीट को थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा। मीडियम रखना है या लो मीडियम रखना है, पर इतना जरूर रहे कि वह हमेशा उबलता रहे। और खासकर जब ये झाग बनने लगती है तो झाग के नीचे की शुगर का हमें पता नहीं चलता, तो उसके बर्न होने का काफी डर रहता है। और मैं यहाँ पे एक लाइट भी ऑन कर देती हूँ ताकि आपको बेटर व्यू मिले। अभी 13 मिनट हुए हैं इसको बॉईल होते हुए, तो इसको मैं अब चेक भी कर लेती हूँ। साथ साथ इसको चेक करते रहना है। अभी मैं इसको थ्रेड के लिए चेक कर रही हूँ। थोड़ा सा ठंडा होने पर अपनी फर्स्ट फिंगर पर लेकर थंब के साथ उसको स्प्रेड करेंगे तो देखिए एक थ्रेड पूरी बन रही है, दूसरी शुरू हो रही है, पर एक मेन सॉलिड थ्रेड है। तो अभी हमें इसे और कुक करना है। मैं साथ साथ इसको नीचे चलाती भी रहूंगी। जब आपको ऐसी 2 थ्रेड्स कंप्लीट दिखाई देने लगे, इसका मतलब ये होने वाला है बहुत ही जल्दी। 2 थ्रेड्स होती हैं सॉफ्ट बॉल स्टेज, हमें करना है इसे हार्ड बॉल स्टेज तक। 20 मिनट हुए हैं और हमारा सिरप अब बिल्कुल रेडी है। मैं गैस को स्लो कर रही हूँ। आपको मैं ये दिखाती हूँ क्या टेस्ट करना है। एक बोल में पानी लेना है थोड़ा सा, और उसमें कुछ बूंदें सिरप की डालनी है। और इन सबको अगर हम इकट्ठा करें तो अगर ये जो बॉल बन रही है वो अगर हार्ड है, हाथ से दबेगी लेकिन फीलिंग में काफी हार्ड है, सॉफ्टनेस नहीं है बॉल में, तो इसका मतलब ये हार्ड बॉल स्टेज पर आ गई है और इस टाइम पर हमारा सिरप रेडी है। ये देखिए दब जाता है हाथ से लेकिन हार्ड है। तो इस टाइम पर हम गैस को कर देंगे बंद और पैन को भी उस गैस से हटा देंगे, क्योंकि नीचे अभी भी गैस स्टोव जो है वो गर्म है। और सिरप को अभी भी चलाते रहेंगे क्योंकि काफी हाई टेम्परेचर है, नीचे लग सकता है। आप सिरप को जब भी कुक करें तो पैन की साइड्स में जो शुगर सिरप डिपॉजिट हो जाता है उसको साथ साथ स्पैचुला से उतारते रहें, नहीं तो वह शुगर जो जम गया साइडों में वो वेस्ट हो जाता है। तो उसको साथ साथ रिमूव करें। देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। सिरप बनने में 20 मिनट लगे हैं और हीट मैंने मीडियम और लो मीडियम के बीच में रखी है थ्रू आउट। अभी 3 मिनट ही हुए हैं सिरप बने हुए और देखिए और भी कितना गाढ़ा हो गया है। तो इसे हमें जल्दी से अब इसकी ड्रॉप्स बनाकर सेट करना है। उससे पहले मैं इसमें डालूंगी हनी। तो सिरप थोड़ा सा वार्म होना चाहिए जब आप हनी डालें। शहद को ना तो बनते हुए सिरप में डालें ना ही गरम गरम सिरप में, वार्म में ही डालें। मैं 1 बड़ा चम्मच शहद का मिला रही हूं और सिरप हमारा वार्म है। आयुर्वेद के हिसाब से तो अगर हमने हनी को गर्म किया तो वह फायदे देने की बजाय बल्कि नुकसान करता है बॉडी को। बाकी मैं कोई नेचुरोपैथ या कोई डॉक्टर तो हूं नहीं, मैं जो भी बता रही हूं आपको अपने एक्सपीरियंस के बेस पर बता रही हूं और जो कुछ मैंने पढ़ा है उसके बेस पर। अब हनी भी मिक्स हो गया है तो झटपट से अब कफ ड्रॉप्स बना लेंगे। शुगर है बहुत जल्दी सेट होनी शुरू हो जाती है, तो थोड़ा सा चुस्ती से ये काम करना होगा। तो मैं एक एक थोड़ा थोड़ा सा सिरप डाल रही हूँ पार्चमेंट पेपर पर, छोटी छोटी ड्रॉप्स बना रही हूँ। बहुत बड़ी साइज की मत बनाइएगा, इस साइज की ड्रॉप्स मुंह में रखने में कंफर्टेबल नहीं रहती हैं। ड्रॉप्स डालते वक्त भी नजर रखें कि कोई तिनका या मोटा दाना मसाले का ना आए। आप जो भी मसाले साबुत डालें उन्हें ध्यान से याद से अलग निकाल लें। मैं चक्रफूल और मुलट्ठी को अलग कर लूंगी। मैंने सारे ही सिरप को ड्रॉप्स के रूप में सेट कर दिया है और इससे पहले कि ये जमे तो इसके ऊपर हम डाल देंगे पाउडर का मिक्स। तो ऐसे स्प्रिंकल कर देंगे हर ड्रॉप के ऊपर। ये पाउडर डालने का ये फायदा रहेगा कि जब मैं इन ड्रॉप्स को इकट्ठा करूंगी सेट होने के बाद तो वो आपस में एक दूसरे के साथ चिपकेंगे नहीं। और ये ड्रॉप्स सेट भी बहुत जल्दी हो जाती है, 15-20 मिनट में। अगर आपका सिरप ठीक बना है तो बहुत ही जल्दी सेट होती हैं।
15 मिनट हुए हैं और ये सभी ड्रॉप्स सेट हो गई हैं। ये देखिए, जिनको मैंने बिल्कुल लास्ट में डाला था वह भी बहुत अच्छे से सेट हो चुकी हैं। जो कॉफ ड्रॉप्स हम मार्केट से लेते हैं उसमें केमिकल प्रिजर्वेटिव्स डले होते हैं, पर ये देखिए, ये है हमारी होममेड कॉफ ड्रॉप्स। कोई आर्टिफिशियल कलर्स नहीं, कोई आर्टिफिशियल फ्लेवर्स नहीं, कोई केमिकल प्रिजर्वेटिव्स नहीं। इन कॉफ ड्रॉप्स की बैक साइड पर भी मैं पाउडर का मिक्स डाल दूंगी। इन ड्रॉप्स को एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर लें और जो पाउडर बचा हुआ है वह भी उसी कंटेनर में ही डाल दें। इसमें सिनेमन पाउडर भी है और सॉल्ट भी है, जो कि हेल्दी है गले के लिए। जब भी खांसी आ रही हो या फिर गला ड्राई हो रहा हो तो आप ये ड्रॉप अपने मुंह में रख सकते हैं, च्यू कर सकते हैं। इससे आपको बहुत ही सूदिंग इफेक्ट रहेगा थ्रोट में। इन ड्रॉप्स को आप छोटी सी डिब्बी में डालकर अपने पर्स में, अपने बैग में रख सकते हैं। घर से बाहर हो, ट्रैवल कर रहे हैं, स्कूल, कॉलेज, ऑफिस में, कहीं पर भी हैं आप, घर में हैं, तो आप जब भी आपको जरूरत लगे तो आप निकाल कर ये कफ ड्रॉप अपने मुंह में रख लीजिए, आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूंगी। जैसा कि मैंने पहले कहा कि मैं कोई नेचुरोपैथ या डॉक्टर नहीं हूँ। मैं जो भी शेयर कर रही हूँ वह मैं अपने एक्सपीरियंस के बेस पर शेयर कर रही हूँ। आप इन कॉफ ड्रॉप्स को किसी मेडिसिन की जगह पर इस्तेमाल ना करें। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, अपने बाकी सोशल नेटवर्क्स पर शेयर करें और पूनम्स किचन चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करते टाइम बेल आइकॉन जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि आपको मेरे वीडियोस के अपलोड्स की नोटिफिकेशन फटाफट से मिलती रहे। आपसे जल्द ही मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।